आज 12 बजे से 1 बजे तक फिरोजाबाद के सिरसागंज में जमकर मूसलाधार बारिश हुई, जिससे पूरा धरातल क्षेत्र जलमग्न हो गया। किसानों में दौड़ी खुशी की लहर। एक तरफ कई दिनों से गर्मी से त्राही त्राही मची हुई थी, तो वहीं आज राहत की सांस मिली, तो दूसरी ओर किसान बारिश में फावड़ा लेकर अपने खेतों पर नजर आए।